الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين والعاقبة للمتقين. معزز حضرين الكرام، دو تین ہفتوں سے ہماری گفتگو اس مزاد کے حوالے سے ہو رہی تھی. میں نے آپ کے سامنے اس کے فضائل بھی بیان کیے اور ذکر کے فضائل بھی بیان کیے، اجتماعی ذکر کے فضائل بھی بیان کیے، اس کی زکوٰۃ کا طریقہ، اس کے استعمال کا طریقہ، کافی چیزیں میں نے اس حوالے سے آپ کے سامنے ذکر کی. آج میں چاہتا ہوں کہ آپ کے ذہنوں میں اگر کوئی تصوف کے حوالے سے، روحانیت کے حوالے سے، علم احسان کے حوالے سے، سلسلے کے حوالے سے کوئی سوالات ہیں تو آپ کیجیے گا، ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ میں آپ کو اس کا اگر علم ہوا تو اس کا جواب دوں گا. السلام علیکم. سر جی، میرا سوال یہ ہے کہ جو سب سے بڑا اعتراض کیا جاتا ہے کہ دو سال پڑھنے کے بعد جو ہے نا بچوں کو جو ہے وہ پیر صاحب کی سند مل جاتی ہے، تو یہ دو سال کے اندر وہ کیسے پیر بن جاتے ہیں؟ جزاک اللہ خیر، بہت اچھا آپ نے سوال کیا. اور دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ سوال کس نے کیا، تو یقین کوئی عام آدمی ہوگا جسے اس کے بارے میں معلومات نہیں ہے، ورنہ پیری مریدی کی جو شرائط ہے، بلکہ پیر کی جو شرائط ہے، ان شرائط کے مطابق الحمدللہ ہر عالم اہل سنت پیر بننے کی صلاحیت رکھتا ہے. اور ہمارے وہ بزرگان دین جن پہ ہم لوگ اعتماد کرتے ہیں اور جو ہمارے لیے سند ہیں، ان کے ہم فرامین کو ہم دیکھیں تو الحمدللہ رب العالمین ہمارا کام ان کی ہدایت کے مطابق ہے. امام علیہ سنت مجدد دین و ملت الشیخ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن نے فتاوی رضویہ شریف میں اور اسی طرح دیگر بزرگان دین رحمہ اللہ نے اپنی دیگر کتابوں میں جگہ جگہ اس بات کو بیان کیا ہے کہ پیر کے لیے چار شرائط کی ضرورت ہے. پیر ہونے کے لیے چار شرائط کی ضرورت ہے مرشد کے لیے. جس میں وہ چار شرائط پائی جاتی ہے وہ مرشد ہو سکتا ہے، اور جس میں وہ چار شرائط نہ پائے جائیں تو وہ مرشد نہیں ہو سکتا. وہ چار شرائط جو امام علیہ سنت اور دیگر بزرگان دین نے بیان فرمائی وہ یہ ہے کہ پہلی شرط تو اس میں یہی ہے کہ پیر صحیح عقیدہ سنی مسلمان ہونا چاہیے، اور سنی مسلمان ہونے سے مراد اس کے عقائد وہی ہوں جو قرآن شریف میں، حدیث کریمہ میں، صحابہ کرام نے جو بیان کیے، تابعین تبع تابعین، اولیاء امت علماء امت نے جو بیان کیے، اور موجودہ دور میں یا ماضی قریب میں جن کی تشریح حضرت شاہ عبدالمحدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اور اسی طرح شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اور امام اہل سنت مجدد دین ملت الشاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمان نے بیان فرمائی، تو وہ عقیدے جو ان عقیدوں کو مانتا ہوا اس سنی العقیدہ مسلمان ہے. اور جو ہمارا پاس تخصص کرتے ہیں الحمدللہ ان سب میں یہ بات بدرجہ اولا پائی جاتی ہے، اور وہ عقائد اہل سنت کو جانتے بھی ہیں اور عقائد اہل سنت کو سکھانے والی جو کتابیں ہیں قرآن حدیث اور بزرگان دین کے اقوال اور عقائد نسلیہ اور دیگر کتب ہمارے یہاں باقاعدہ پڑھائی جاتی ہے، سکھائی جاتی ہے دلائل کے ساتھ. پھر دوسری شرط یہ کہ وہ عالم دین ہو. الحمدللہ ہمارے پاس جو تخصص کے طلبہ ہوتے ہیں وہ سب کے سب فارغ التحصیل عالم دین ہوتے ہیں، جو باقاعدہ آٹھ دس سال پڑھ کے آئے ہوتے ہیں اور وہ علماء ہوتے ہیں. اور عالم کی تعریف جو امام اہل سنت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے
वो ये है कि वो कुतुब से, जो हमारे बुजुर्गान दीन के कुतुब हैं, जैसे कि आलमगीरी है, शामी है, दीगर किताबें हैं, उनसे वो अपनी ज़रूरत के मसाइल निकाल सके, मसले को तलाश कर सके। ये आलम की तारीफ है। और वैसे दूसरे लफ्जों में जो आला हजरत रहमतुल्लाह ने बयान किया, जो अकायदे अहले सुन्नत को दलाइल से जानता हूँ, ये वो तारीफ है जो आलिम के आप रहमतुल्लाह ने बयान फरमाई। ये दूसरी शर्त होगी। और तीसरी शर्त जो इमाम अहले सुन्नत ने बयान फरमाई, ये कि फासिक मोलिन ना हो। फासिक मोलिन यानी ऐलानिया गुनाह करने वाला ना हो। ये शर्त इसलिए बयान की है कि अहले सुन्नत का नजदीक सिवाय अंबिया के नाम और फरिश्तों के कोई मासूम नहीं है। मासूम अहले सुन्नत के नजदीक सिर्फ अंबिया के नाम है और फरिश्ते हैं। तो पीर के लिए या इमाम के लिए, इमामत कुबरा के लिए भी इस्मत की शर्त हमारे यहाँ पे नहीं है। तो इसलिए ये शर्त लगाई गई है कि ऐलानिया लोगों में गुनाह ना करता हो। हाँ, बंदा बशर है, वैसे कभी उससे गुनाह सरजद हो जाता हो तो एक अलग बात है, लेकिन ऐलानिया गुनाह ना करता हो। ये तीन शर्तें हो गई। और चौथी शर्त यह है कि उसका सिलसिला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तक मुत्तसिल हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह तीन शर्तें आप लोगों में, तखसुस वालों में ऑलरेडी पाई जाती है कि अल्हम्दुलिल्लाह सबके सब सुन्नी और अकीदा मुसलमान होते हैं, सबके सब आलिम दीन होते हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह कोई भी फासिक मुरीद नहीं होता। कि अगर कोई फासिक मुरीद होता तो इसको इस क्लास में बैठने की भी इजाजत नहीं होती। समझ रहे हैं आप? एक शर्त की कमी थी आप लोगों में कि सिलसिला मुत्तसिल होना, उसकी इजाजत होना। वो अल्हम्दुलिल्लाह फकीर को अल्लाह ताला ने ये तौफीक दी है कि मैं आपको सिलसिला देता हूँ, और सिलसिला मेरा मुत्तफक है, ये मुत्तसिल है। और एक सिलसिला नहीं है, मेरी सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह तक मेरी 63 से ज्यादा सनदें पहुंचती हैं, और एक सिलसिले के लिए चारों सिलसिले की सनदें हैं। जिन कई खिलाफत है मेरी, मुझे जो इजाजत है वो सिलसिला नक्शबंदिया की है। इसी तरह एक से ज्यादा खिलाफत है, इजाजत है, सिलसिला कादरिया की है, सिलसिला चिश्तिया की है, सिलसिला सहरावर्दिया की है। ये तमाम की तमाम सनदें मेरी वहां तक पहुंचती है। तो इसमें तो कोई भी शर्त नहीं लगाई गई है कि इतने अरसे के बाद जो खिलाफत मिलती है, इतने अरसे के बाद खिलाफत देनी चाहिए। यहाँ पे तो कोई भी शर्त नहीं बुजुर्गान दीन ने बयान की है। तो असल में मैं आपको ये बात बता दूं कि ये इल्म और रूहानियत को जुदा कर दिया गया था एक अरसे से। हमारी ये कोशिश है एक अरसे से कि इल्म और रूहानियत को फिर से जमा कर दिया जाए, क्योंकि ये पीरी मुरीदी का मकसद भी उलमाए किराम का है। उन्हीं का यह वक्त पहुंचता है कि वो ही पीर बने, वो ही लोगों को तालीम करें। क्योंकि इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाह अलैह और दीगर बुजुर्गान दीन ने बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज़ में लिखा कि गैर आलिम पीर नहीं हो सकता, बल्कि वाज़ेह लफ्ज़ों में बयान फरमाया इमाम आला हज़रत फ़ाज़िल रहमतुल्लाह अलैह ने कि गैर आलिम हादी अगर पीर होगा तो वो हादी होता है, और हादी या तो किताबुल्लाह पढ़ के सुनाएगा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीसे सुनाएगा, और गैर आलिम को वो सुनाना जायज नहीं है। क्यों? गैर आलिम कहाँ गलती कर जाए उसका कोई पता नहीं है, बल्कि वो इब्न हजर हैदरी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में ये वाक्य लिखा सैयद अली करमल्लाह वजहुल करीम का, कि जब मस्जिद में दाखिल हुए तो एक शख्स वास कर रहा था, तो हालांकि वो अरबी था, कुरान को समझता था। आप रहमतुल्लाह आप रबी अल्लाह तआला ने आपसे इरशाद फरमाया सैयद अली करमल्लाह वजहुल करीम ने, क्या तुम्हें कुरान के नासुख और मनसुख मालूम है?
ये कुरान में कौन सी आयत मनसूख हो गई है, कौन सी आयत उसके नासिख है? उन्होंने कहा नहीं, तो आपने फरमाया निकल जाओ हमारी मस्जिद से, तो आपने उसको मस्जिद से निकाल दिया और लोगों से इर्शाद फरमाया। तुम क्या समझ रहे थे कि तुम्हें तुम्हारा दीन सिखा रहा था? नहीं, ये अपनी पर्सनैलिटी की पहचान करा रहा था। और इसलिए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इर्शाद फरमाया, बुखार मिश्कात शरीफ में हदीस मौजूद है, ला यख्तुबुन नास इल्ला मुख्तालन औ महज़ूनन औ कमा क़ाला अलैहिस्सलातु वस्सलाम, कि लोगों को वाज़ो नसीहत नहीं करेगा मगर वो जो या तो इजाजत याफ्ता होगा या वो जो मुतकब्बिर होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए किराम है, इनका ये मकसद है खिताब करने का, इनको बाकायदा इजाज़तें मिलती हैं असातिज़ा की तरफ से। एक अरसे तक ये भट्टी में बनते हैं, मदरसे की भट्टी में तैयार होते हैं, तैयार होने के बाद ये इस काबिल होते हैं, तो इनको फिर असातिज़ा इजाज़त देते हैं जाओ खिताब करो, जाओ लोगों को तकलीफ करो, ये उसके अहल है। तो ये मनसब उलमाए किराम का है, तो उसमें कोई सी शर्त नहीं है कि जनाब इतने अरसे तक हो। और फिर हम लोग तो 2 साल तरबियत करते हैं, और 2 साल तरबियत करने के मैं उसको वो ज़रूरी चीज़ें जो एक पीर को होती है, यानी किस तरह लोगों के कुलूब की इस्लाह की जा सकती है, किस तरह लोगों को हिदायत दी जा सकती है, किस तरह लोगों के लिए परेशानियाँ उनकी दूर की जा सकती है, रूहानी मसाइल हल किए जा सकते हैं, इस 2 साल में हम लोग पूरी पूरी तरबियत करते हैं। हमारे यहाँ पर वो नहीं है कि मिठाई का डिब्बा पेश करने पे खिलाफतें दी जाती है, पूरी 2 साल तरबियत की जाती है ना। हमारे यहाँ पर यह है कि जना पीर का बेटा पीर बनेगा, हमारे यहाँ पर जो भी आलिम अहले सुन्नत है वो उसकी सराहत रखता है, अल्हम्दुलिल्लाह उसको इजाज़त देते हैं। अब उसकी मर्जी है, इस फील्ड में काम करना चाहे या ना करना चाहे उसकी मर्जी है, जो करना चाहे तो उसको मिल जाता है। क्यों? लोगों को असल में जहन बनाया हुआ, गुलामाना जहन बनाया हुआ कि तुम नहीं इस काम के काबिल नहीं हो, तो पीर का बेटा इस काम के काबिल होगा, चाहे वो लुच्चा लफंगा हो, चाहे उसको जराइम करते हुए उसकी फोटो अखबार में छपती हो, टेलीविजन पर उसकी ब्रेकिंग न्यूज चलती हो कि जना फला पीर साहब के बेटे ने ये जुर्म कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, इतने दिन वो जेल में गुजार के आया, उनको यह हासिल है। लोगों ने जहन जो बनाया, और आपसे भी जिस आदमी ने सवाल किया होगा वो भी इसी जहनियत का आदमी है। हमारे यहाँ पर तो ये भी तमीज़ नहीं होती, खासतौर पर खासतौर में हमारे गाँव के यहाँ पर रहने वाली आबादी, कि जो किसी बुजुर्ग से पुराने बुजुर्ग से रब्ता रखते हैं तो वो अपने आप को नस्लन उसकी गुलाम का भी औलाद समझते हैं, उसकी गुलाम के भी वो औलाद है, हालांकि वो उनकी औलाद फासिल व फाजिल हो चुकी है, उनमें पीरी मुरीदी की कोई शर्त भी नहीं पाई जाती, उनका जाहिर भी फिस्क है, दाढ़ियां तक मुंडाते हैं, शराबे तक पीते हैं, ना जाए हम तो बस हमारा बाप दादा भी वहीं के मुरीद थे, हम भी वहीं के मुरीद हैं। भाई तुम देख लो अब कौन है, उसमें पीरी मुरीदी की शराइत पाई जाती नहीं पाई जाती है, क्या वो आलिम दीन है? नहीं होगा वो आलिम दीन। क्या वो नेक साले आदमी है? वो भी नहीं होगा, इसको फजूल के अंदर उसकी कहानियाँ चल रही होती हैं। तो ये गुलामान जहनीत हमारी बनाई गई है बाकायदा, ताकि हम लोग जो हक को तलाशी ना करें, हक के पीछे ना जाए, बस बाप दादा हमारे मुरीद थे हम भी उनके मुरीद हैं। तो ये असल में हमारे साथ बहुत अरसे से कहानियाँ चल रही हैं, जिसकी वजह से हम लोगों को इस फील्ड में आने से रोका जाता है। और ये भी आप नोट कर लें कि अक्सर ये मैंने देखा कि ये जो दुनियादार पीर होते हैं तो वो अपने मुरीदीन में उलमा को आगे नहीं बढ़ाते, जो गैर आलिम होगा या उनका अपना रिश्तेदार होगा या जो ज्यादा खुशामदी होगा उसको आगे बढ़ाएंगे, ये मेरा खलीफा, ये मेरा खलीफा और ये और वो, आलिम को कभी नहीं बढ़ाएगा, बहुत कम गलती से करते करते
اور نہ علماء کو آگے نہیں بڑھاتے، ان کو پتا کہ یہ اصل شعر ہے، عالم دین یہ اصل شعر ہے اور میں نقل ہوں، میں نے تو صرف لبادہ اڑا ہوا شعر کا، اصل شعروں کو میں نے پیچھے رکھا ہوا، اگر اصل شعر کے پنجے آ گئے، اس کے دانت آ گئے تو 2 منٹ میں میرا لبادہ اتار دے گا، مجھے ننگا کر دے گا، میری حیثیت مجھے بتا دے گا، تو اس لیے اصل شعروں کو سامنے نہیں آنے دیتے، نہیں سمجھے بات، تو اس وجہ سے یہ اعتراضات ہوتے ہیں، اور یہ میری بات نہیں ہے، سیدنا امام مالک امام دارالحجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ اگر علماء اللہ کے ولی نہیں ہیں تو اس روح زمین پہ کوئی بھی اللہ کا ولی نہیں ہے، سمجھ رہے ہیں؟ مگر ہمیں تصور غلط دے دیا گیا، ہمیں تصور یہ دے دیا گیا کہ ولی یا تو وہی ہوگا جو خاندانی سلسلہ چل رہا، یا وہ جو کسی درخت کے نیچے بیٹھ کر تسبیح پکڑ کے بیٹھا ہوا وہ ولی اللہ ہوگا، یا وہ پہاڑوں کی چوٹی پہ جا کے بیٹھا ہوا وہ ولی اللہ ہوگا، یہ ہمارا ذہن بنا دیا گیا، ورنہ جو علم کے سمندر ہے، علم کے جو پہاڑ ہے، وہ تو کہتا ہے کہ اگر علماء اس زمین پہ ولی نہیں ہے تو کوئی بھی پھر اللہ کا ولی نہیں ہے، تو علماء کو اللہ نے یہ ولایت تو ہے، تبھی تو ان کو علم عطا کیا گیا، کیونکہ یہ نبی کی وراثت ہے یا نہیں، اور ولایت کیا ہوتی ہے، وہ بھی نبی کی وراثت ہوتی ہے، تو اس ولایت کی 2 جہتیں ہیں، ایک قلوب ظاہرہ اور ایک قلوب باطنہ، تو الحمدللہ آپ لوگوں کو علوم ظاہرہ تو حاصل ہے، اب یہ 1.5 سال کے 2 سال کے عرصے میں علوم باطنہ کی بھی ابتدا ہو جاتی ہے، تو یہ اللہ کا فضل ہے، اور وہ جو بالکل کورے علم دین سے اور وہ شیخ بن کے بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ تو پیر بننے کے قابل ہی نہیں ہے، ان میں پیری کی شرائط پائی نہیں جاتی ہے، کیونکہ شریعت و طریقت کبھی جدا نہیں ہو سکتے، شریعت و طریقت کا معاملہ ایسا ہی ہے جیسے کہ پیٹ اور پیٹ کا معاملہ، پیٹ اور پیٹ یہ دونوں جدا نہیں ہو سکتے، اسی طرح شریعت و طریقت جدا نہیں ہو سکتے، بلکہ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو اپنی کتاب ہے مقال عرفا بحیدہ سے شرح علماء، جس کا اردو میں نام رکھا ہوا کہ شریعت و طریقت کے نام سے ڈلتی ہو کتاب، اور اگر آپ دیکھیں تو جس کے پاس یہ شریعت مصطفیٰ نہیں ہے وہ شیخ پیر نہیں ہو سکتا، تو الحمدللہ آپ لوگوں کا سارا معاملہ تیار ہے، جو تخصص والے ہوتے ہیں علماء فارغ التحصیل ہوتے ہیں، صرف سلسلہ جوڑنا ہوتا ہے، تو سلسلے کی اجازت آپ کو ملتی ہے، آپ کا سلسلہ جڑ جاتا ہے الحمدللہ رب العالمین، کیا فرق ہے، اور اسی طرح وحدت الوجود اور وحدت الشعور، اس کی وجہ سے کیا اچھا بات کا بات بتانا، ویسے شریف میں یہ اس کا جواب موجود ہے اور بہت پیارا جواب موجود ہے کہ شریعت طریقت معرفت حقیقت، شریعت طریقت معرفت حقیقت، تو آپ فرماتے ہیں کہ شریعت اقوال مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہے، یعنی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان اقدس سے جو احکام جاری فرمائے ان احکام کا نام کیا ہے، شریعت، اور طریقہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے افعال کا نام ہے، یعنی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پریکٹیکلی جو کچھ کر کے دکھایا
अमल करके दिखाया उसका नाम तरीकत है। और मारिफत आप अलैहिस्सलाम के इल्म का नाम है जो आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने अता फरमाया। और हकीकत आप अलैहिस्सलाम के अहवाल का नाम है जो आपके कल्ब पे जो तब्दीलियात रब्बानी होती थी उनका नाम हकीकत है। तो ये इमाम अलैहिस्सलाम फाज़िल मुरब्बी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़े अच्छे अल्फाज में बताया। यानी दूसरे लफ्ज़ों में यूँ समझ लीजिए कि जब आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन को सुनते हैं तो वो हासिल करते हैं, वो शरीयत को हासिल करना है। लेकिन जब आप प्रैक्टिकली अमल करना शुरू कर देते हैं तो समझ लो आप तरीकत में दाखिल हो गए। और जब तरीकत पे इंसान शरीयत पे अमल करता, तरीकत में दाखिल होता है, तरीकत पे अमल करते करते अब उसके दिल पर कुछ इलामत होना शुरू होते हैं, नई नई बातें उसके कुरान हदीस के हवाले से उसके जहन में आती है, नई निकात आते हैं उसके जहन में, तो समझ लो कि मार्फत की इब्तदा हो गई है। और जब मार्फत पे जारी रहता है तो फिर उसके दिल के ऊपर मुख्तलिफ किस्म की तजल्लियात वारिद होती है। वो तजल्लियात वारिद होने से क्या हो रहा था, उसकी कैफियत अंदरूनी चेंज हो जाती है। जैसे हमारी भी कैफियत आम बदन की चेंज होती है कि जब किसी इंसान को पीलिया हो जाता है तो उसको अक्सर चीज़ें पीली पीली नजर आती है। पीलिए के मर्ज में अक्सर चीज़ें पीली नजर आती है तो वह कैफियत है। या इंसान को मलेरिया होता है तो उसको चीज़ें कड़वी लगती हैं, या उसको जाड़े का बुखार आता है कब कभी जब उसके जिस्म पे तारी होती है तो कांपना शुरू कर देता है, उसके ऊपर कंबल डाल दो, दो कंबल डाल दो, उसकी कब कभी नहीं रुकती, वो कैफियत है, उसके इख्तियार में भी नहीं होती। तो इसी तरह जब इंसान शरीयत को लेकर उस पर अमल करता है, तरीकत में दाखिल हो जाता है, तरीकत पर अमल करता है, चलता है, तो मार्फत हासिल होना शुरू होती है। मार्फत के बाद उसको फिर दिल पर जो तजलियात वारिद होती है, अहवान होते हैं, वो हकीकत है वो। और वो हकीकत में फिर उसकी उस पर कैफियत आती है, कैफियत मुख्तलिफ किस्म की होती है। तो जैसे मंसूर अनाज पे कैफियत आई थी, अनल हक का नारा लगा, भाई यजीद बस्तामी पर कैफियत आई थी तो उनका सुबहानी माजानी, ये कैफियतें होती हैं मुख्तलिफ किस्म की, तो वो कैफियत उसमें आती है। तो ये चीज़ वो फिर हकीकत की तरफ लेके जाती है इंसान को, वो फिर हकीकत से आगाह हो जाता है। तो ये बात है, उसको दूसरे अल्फाज में और भी आप ले सकते हैं, ठीक है ना। यानी इसकी मुख्तलिफ तौजीहात हैं जो मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ। तो ये तो आपके उस सवाल का जवाब हुआ कि शरीयत तरीकत हकीकत मार्फत या मार्फत हकीकत क्या चीज़ है। और हकीकत ये तो समझाने की बात है, लेकिन ये प्रैक्टिकल होता है, और जब प्रैक्टिकल होगा तो फिर आपको समझ आएगा। दूसरी बात ये जो आपने कहा वहदतुल वजूद और वहदतुश शुहूद, ये क्या चीज़ें हैं। तो देखिए कि ये दो नज़रियात हैं, वहदतुल वजूद और वहदतुश शुहूद। वहदतुश शुहूद का नज़रिया हज़रत सैयदना मुजद्दिद अल-फ़िसानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह की जानिब मंसूब किया जाता है, और वहदतुल वजूद का नज़रिया सैयद मुहियुद्दीन इब्न अरबी रहमतुल्लाहि की जानिब मंसूब किया जाता है। दोनों क्या है, दो सवाल से नाम अर्ज कर देता हूं। वहदतुश शुहूद
उसका नजरिए का लुबे लगा भी है कि हर चीज में उसकी तजल्ली है, हर चीज उसका पता देती है, हर चीज उसकी जात में गवाह है। क्या हाँ, हर चीज उसकी जात पे गवाह है। तो ये वहदत शहूद है, यानी जिस चीज को भी देखो वो चीज उसी जात पे गवाही दे रही है। हर जर्रा चमकता है अनवार इलाही से, हर जर्रा चमकता है अनवार इलाही से, हर सांस ये कहती है हम है तो खुदा भी है। ये वो नजरिया है। और वहदतुल वजूद क्या है कि हर चीज उसी से है, हर चीज उसी से है। कायनात के अंदर जितने भी मौजूदात हैं इनकी अपनी कोई हैसियत नहीं है, इनका कोई हकीकी वजूद नहीं है, इनका वजूद इनकी हैसियत सब उसी जात की तरफ से है, उसी जात ने इनको वजूद दिया हुआ है, उसी जात की वजह से कायम है। ये है वहदतुल वजूद। और एक होता है इलहाद, ठीक है, वो होता सब कुछ वही है। क्या ये कुफर है, हर चीज खुदा है, एक कुफर है। तो वहदतुल वजूद और वहदतुल शहूद का मैंने आपको मुख्तसर सा जिक्र किया, लेकिन फतावर रज़िया शरीफ में बड़ी प्यारी मिसाल दी है, उस एक मिसाल से आप बहुत अच्छे तरीके से समझते आएंगे। और फतावर रज़िया का जरूर मुताला करें कि उससे बेहतर कोई किताब आपको पढ़ने के लिए नहीं मिलेगी। इल्म जितना भी आपको मिलता है इंशाल्लाह तआला उस किताब के जरिए बहुत आला इल्म मिलेगा, और आप मुख्तलिफ किस्म की गुमराहियों से भी आप महफूज हो जाएंगे। फतह रज़िया शरीफ अपने आदत बना लीजिए मुताले की। आला हज़रत रहमतुल्लाह तआला अलैह इसको यूं समझाते हैं एक मिसाल से कि एक आईना खाना है, यानी एक कमरा है जिसमें मुख्तलिफ किस्म के आईने लगे हैं, मिरर जिसे कहते हैं, जिसमें हम अपना अक्स देखते हैं। ये जो लगा हुआ ये शीशा है, इसमें आर पार नजर आता है, गिलास जिसको कुछ लोग कहते हैं, लेकिन आईना वो होता है कि जिसमें हम अपना चेहरा देखते हैं। अब आईने मुख्तलिफ इस्तेदाद के होते हैं, यानी मुख्तलिफ सलाहितों के आईने होते हैं। आपका भी तजर्बा हुआ होगा कि पॉलिश अगर अच्छी की जाए तो अच्छी शक्ल दिखाते हैं, पॉलिश अगर कमजोर हो तो दुर्दी शक्ल दिखाते हैं। तो ये आईने की इस्तेदाद है। बाज आईने वो हैं कि जो गोल दिखाते हैं, गाड़ियों के अकब नवा जो शीशे लगे होते हैं वो गोल करके दिखाते हैं, ठीक है ना, पीछे का सारे एरिया को 360 का दिखाते हैं, और आदमी भी जो है लंबा होता उसको भी गोल करके चौड़ा करके दिखाते हैं। बस शीशे वो होते हैं कि जिनके सामने आप खड़े हो तो उल्टा कर देंगे आपको, बात वो है जो सीधे उल्टे को सीधा कर देंगे, बात वो है जो लंबा कर देते हैं, कभी शीशा बिगड़ेगा तो देखा होगा देर में क्या होगा, तो ऐसे लंबा कर देते हैं, बात चौड़ा कर देते हैं, बास की पॉलिश खराब हो तो इस तरह टेढ़ा मेढ़ा लहर चल रही है उसके अंदर। तो बहरहाल मुख्तलिफ इस्तेदाद के शीशे हैं। अच्छा, आजकल एक ऐप भी आ गया तो जिसके अंदर आप अपनी शक्ल देखेंगे ना तो वो आपको आपकी नाक इतनी लंबी कर देगा, दो आंखों को एक आंख कर देगा। तो वही ये शीशे की सूरतें हैं सारे के सारे, देखे है ना वो। हाँ हाँ,
वो ऐप होते हैं, तो आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि एक कमरा है जिसमें चारों तरफ मुख्तलिफ इस्तेआदात के शीशे लगे हुए हैं और हर शीशा अपनी अपनी इस्तेआदात के मुताबिक, अपनी अपनी पावर के मुताबिक शक्ल दिखाता, अक्स दिखाता है। अब उस आईना खाने के बीच में एक बंदा खड़ा हुआ, अब इस बंदे का अक्स हर आईने में है, लेकिन आईना जो कि मुख्तलिफ इस्तेदाद के हैं तो कोई इस आदमी को जैसा है वैसा ही दिखा रहा, कोई इसको चौड़ा करके दिखा रहा, कोई इसको मोटा करके दिखा रहा, कोई आईना इसको लंबा करके दिखा रहा, कोई इसको गोल करके दिखा रहा, कोई इसको उल्टा करके दिखा रहा। अलगर्ज जितने आईने हर एक की अपनी अपनी इस्तेदाद है, उसी इस्तेदाद के मुताबिक कोई इसको धुंधला करके दिखा रहा है, कोई कुछ दिखा रहा है, कोई उसको बिल्कुल करीब दिखा रहा है और कोई उसको इतनी दूर दिखा रहा है। ये भी आईने की सलाहियत होती है। गाड़ी के अंदर अगर हम बैठते हैं, गाड़ी यूज करते हैं, तो जो साइड के अकब नमा होते हैं वो गाड़ियों को दूर करके दिखाते हैं, और जो ऊपर गाड़ी के अंदर शीशा लगा होता है आमतौर पर वो करीब दिखाता है। ये आईने की इस्तेदाद होती है। अब जाहिर सी बात है इस आईने के अंदर, आईना खाने के अंदर वो आदमी खड़ा हुआ। अब एक बच्चे को लेकर आओ जो ना समझ बच्चा है, तो वो आईने देखेगा, इस बंदे को देखेगा, तो कहेगा कि हर आईने में एक अलग बंदा है, क्योंकि उसकी समझ ही इतनी है, उसको शीशे की हकीकत भी नहीं पता, उसको रिफ्लेक्शन का भी नहीं पता, अक्स का भी नहीं पता, तो वो समझेगा हर आदमी अलग अलग है, कोई आगे जा रहा है, कोई पीछे जा रहा है, कोई दाएं जा रहा है, कोई बाएं जा रहा है, ये बीच वाला आदमी एक अलग चीज है। तो ये एक आम बच्चे की मिसाल है, वो हर एक का एक अलग वजूद जानता है। अब उससे ज्यादा समझदार आदमी को लेके आओ तो वो जब आईनों को देखेगा, इस बंदे को देखेगा, तो कहेगा कि हर आईने में एक अलग अलग चीज है, लेकिन एक बात है कि जब ये आदमी हिलता जुलता तो वो भी हिलते जुलते हैं, जब ये बीच वाला आदमी रुक जाता है तो वो सबके सब रुक जाते हैं। तो वो क्या कहेगा कि सारे के सारे वजूद जो है इस वजूद के ताबे हैं। क्या कहेगा? क्योंकि ये हिलता तो सब हिलते हैं और ये रुक जाता तो सब रुकते हैं। तो ये है मैनतुश्शहूद कि सब सब उसके ताबे हैं। अब उससे ज्यादा समझदार आदमी के लिए जिसको पता है कि आईने की क्या हकीकत होती है, कि आईने में जो कुछ नजर, अक्स क्या होता है, अक्स की हकीकत क्या है, वो समझ जाएगा कि आयनों के अंदर जो कुछ भी नजर आ रहा है कोई भी नहीं है, असल यही आदमी है। इसी आदमी जो बीच में कब्र में खड़ा हुआ है, इसी की वजह से सारे के सारे अक्स बने हुए हैं। ठीक है, तो अगर इस आदमी को यहां से निकाल लें तो कुछ भी बाकी नहीं है बचेगा आयनों में। यह है वहदतुल वजूद कि सब उसी की तरफ से है। और यही सैयदना मुहिद्दीन इब्ने अरबी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने मखलूकात की तारीफ बयान की कि मखलूकात जितने भी हैं, इंसान है, हैवान है, मट्टी है, लोहा, पत्थर है, सितारे, सयारे, कायनात में जो कुछ भी है, वो सब का सब अल्लाह तबारक व तआला के अस्मा की तजल्लियात का अक्स है। क्या है? तजल्लियात का अक्स है। तो समझे बात, वो सब के सब अल्लाह ताला के अस्मा की तजल्लियात का अक्स है। किसी पे रहीम की तजल्ली है,
किसी पे करीम की तजल्ली है, किसी पे सलत की तजल्ली है, किसी पर तहार की तजल्ली है, किसी पर मुजल्लू की तजल्ली है, किसी पे वली की तजल्ली है, किसी पे बारी की तजल्ली है। ये सारे के सारे जितने उसके अस्मा है उन सब की तजल्लियात मुख्तलिफ मखलूकों पर हैं। तो ये जितने मखलूकात हैं सब के सब उसी से हैं, उसी की ज़ात से इस सब के सब कायम है। ये है वहदतुल वजूद। और सैयदना मुजद्दिद अरफ़ सादिक रहमतुल्लाह अलैह जो विलायत के एक आला मकाम पर फाइज थे, तो आपने जो वहदतुल शहूद का नज़रिया बनाया वो ज़रूरतन था, क्योंकि आपको सब हकीकतें मालूम थी, आप भी वहदतुल वजूद को जानते थे, लेकिन आपने ज़रूरत को नज़रिया अपनाया। वो ज़रूरत क्या थी कि उनके ज़माने में तसव्वुफ़ में हिंदू तसव्वुफ़ ईरानी तसव्वुफ़ गालिब आ गया था और वो इलाहाद था, सब कुछ वही है। वो क्या कहते थे, हत्ता के औरंगजेब आलमगीर रहमतुल्लाह ताला अलैह बादशाह गुजरे हैं मुजद्दिद अहदेदर के, उनका भाई था दारा शिको, उसने तौहीद पे किताब लिखी थी जिसके ऊपर गणेश की फोटो थी, हिंदुओं का जो देवता था गणेश हाथी का सर होता है, तो उसकी फोटो बनाए गए थे। तो उनका तसव्वुफ जो है वो इस तरफ निकल गया था और यहाँ तक हो गया था ये तसव्वुफ में गुमराही कि हर चीज़ को खुदा कहने लगे थे बात सूफी कहलाने वाले, कोई मिलने के लिए आ रहा तो क्या आइए खुदा आइए तशरीफ लाइए, जा रहा तो ठीक है खुदा, तो सब ये उन्होंने इलाहाद को शामिल कर दिया था। तो हम ऊस्त इसको कहते हैं, हम ऊस्त सब वही है, और हमारा जो वहदतुल वजूद है वो हम अज़ूस्त सब उसी से है, ये फर्क है। तो इस बातिल नज़रिए को रद्द करने के लिए सैयदना मुजद्दिद अरफ़ सादिक़ रहमतुल्लाह अलैह ने ज़रूरतन वहदतुश शहूद के नज़रिए को अपनाया, ताकि लोगों को ये बारीक का फ़र्क है वहदतुल वजूद और वहदत इसमें इलाहाद में, ताकि इससे बचाया जा सके। तो आपने फिर वहदतुश शहूद के नज़रिए की तरवीज की ताकि लोगों को गुमराही से बचाया जा सके। तो ये दो नज़रियात थे जो मैंने आपके सामने अर्ज किए। आपकी बारगाह में एक सवाल है कि आज हमारे अंदर ये राय है कि हम जिस पीर के हाथ पर बैत करते हैं और अकीदत में इतना आगे चले जाते हैं कि अगर बाद में उससे कोई मिस्टेक वगैरह हो जाती है तो हम कहते हैं कि हमारा हक नहीं है पीर पे बात करने का, अगर हम भी बात करेंगे तो हमारी बैत टूट जाएगी, जब हाथ दे दिया तो बात करने का हक नहीं है। और दूसरी बात यह है कि ये विलायत ये वाह भी है या कसबी, इसके बारे में थोड़ी सी मजाक बयान। देखिए बड़े बहुत अच्छा आपने सवाल किया और इसी वजह से गुमराही बहुत आम हो गई है, ठीक है। पीर का मकाम उसका बुलंद होता है, लेकिन आला हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम फाज़िले बरेलवी रहमतुल्लाह तआला से पूछा गया कि हज़रत क्या पीर से इख्तलाफ करना जायज, सुन रहे आप? तो आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कभी पीर से इख्तलाफ करना फर्ज होता है, कभी पीर से इख्तलाफ करना वाजिब होता है, और कभी पीर से इख्तलाफ करना मुस्तहब होता है, कभी पीर से इख्तलाफ करना हराम होता है, कभी मकरूह होता है, कभी नाजायज होता है, ये फतवा रज़िया फतवा मौजूद है। तो हमारे यहाँ पे जो नजरिया बना लिया कि जनाब हमने हाथ दे दिया पे इतराज नहीं कर सकते, ये इस्लामी नजरिया नहीं है। इस्लामी नजरिया
यही है कि पीर की पीरी उस वक्त तक चलती रहेगी जब तक कि वो मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम का खादिम और गुलाम है। जब तक वो मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम का खादिम और गुलाम बनकर आपके तरीके पे चल रहा है तो उसकी इताअत की जाएगी। और हमने उससे बैर भी इसलिए की थी कि वो हमें मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह तक पहुंचा दे, लेकिन अगर वो ऐसे काम कर रहा है जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के खिलाफ है, जो आपके तरीके से हटा रहे हैं, तो उस पीर को सलाम करके दूर कर दिया जाएगा कि हम तुमसे बैर इसलिए नहीं की थी कि हम तुम्हारे गुलाम बने, असल में हमें गुलाम तो मुस्तफा अलैहिस्सलाम का बनना है। पहले भी मैं आपको बताया था कि हम मुरीद अल्लाह ताला के हैं, हमने अल्लाह का इरादा किया है। पीर से बैत इसलिए की थी वो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात तक ले जाए और आप अलैहिस्सलाम हमें अल्लाह की बारगाह तक पहुंचा दे, यानी हम हमारी मुराद को हमें दे दे। हमारी मुराद क्या है? बेहतरीन की बारगाह। और जिंदगी का मकसद भी यही है, वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, कि हमने जिन्ना इंस को अपनी इबादत के लिए पैदा किया, अपनी मार्फत के लिए पैदा किया। तो पीर वो ये जो आपको आपके मकसद की तरफ ले जाता है, और अगर मकसद से हटाते हैं तो फिर पीर नहीं। तो चलो बस यहीं तक रखते हैं, टाइम काफ़ी हो गया, आइंदा फिर कभी गुफ्तगू करेंगे तो बिल्कुल पीर की गलती होगी तो उसको बताया जाएगा।